द फूडीज में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। इसके लिए हमें सामग्री चाहिए: दालचीनी, पिपरी, लौंग, छोटी इलायची, काली मिर्च, अजवाइन, गुड़, अदरक का पेस्ट, नींबू और तुलसी पत्ती। अब एक ग्राइंडर जार लेते हैं जिसमें हम दालचीनी, पिपरी, लौंग, काली मिर्च और छोटी इलायची, इन सब का हम पाउडर बना लेते हैं। तो हमारा काढ़ा पाउडर तैयार हो चुका है। इसे आप स्टोर करके डिब्बे में रख सकते हैं। ये हमने तुलसी के पत्ती का पेस्ट बना लिया है। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं गैस की तरफ। एक पैन लेते हैं, इसमें हम 2 कप पानी डालते हैं। हमारे पानी में उबाल आ गया है। अब इसमें हम 1 चम्मच अजवाइन डालते हैं, आधा चम्मच तुलसी का पेस्ट, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट। 2 कप पानी रखे हैं तो 1 चम्मच का चौथाई चम्मच इसमें पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें गुड़ डालेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप चीनी भी डाल सकते हो, जैसा कि गुड़ स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होता है, इसलिए हमने इसमें गुड़ डाला है। गुड़ भी पिघल गया, देखिए इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। मेरा काढ़ा बन के तैयार हो गया है। अब इसे हम छान लेते हैं। हमारा काढ़ा बन के तैयार हो गया है। इसमें अब हम 2 से 3 बूंद नींबू का रस निचोड़ेंगे। इसे आप सर्दी, खांसी, जुखाम में ले सकते हैं। इसके पीने गले में खराश भी नहीं होती है। इसे पीने से फीवर में भी आप ले सकते हैं। घर के सभी लोग, बड़े बूढ़े, बच्चे, सब लोग इस काढ़े को ले सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो।